दोस्तों एक लड़के ने यूट्यूब पर वीडियो देखा जिसमें दिखाया जा रहा था कि कोलगेट के माध्यम से आप अपने फ़ोन के स्क्रैच को दूर कर सकते हैं। तो इस लड़के को विश्वास नहीं हुआ और इसने एक मार्केट से फ़ोन ले आया। सबसे पहले उसने उस पर स्क्रैच किए और उसके बाद उसने एक कोलगेट लिया और उसको अपने फ़ोन पर लगाया और उसके बाद उसने एक ब्रश लिया जिससे उसको पूरा स्क्रीन में लगा दिया। और आगे वीडियो में क्या हुआ ये देखने से पहले गाइस, अगर आप लोग भी अपनी माँ से सच्चे प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये कोई कसम नहीं है, आप लोगों से लिखना आता है तो कमेंट में अंत में जो वो आप देख कर चौंक जाएंगे, इसका फ़ोन तो वैसा का वैसा ठीक हो गया।